जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। बहुत सारे भाइयों के साथ ये मसला पेश आता है कि कबूतर के बच्चे की टांग एक तरफ को लंबी हो जाती है, जो कि बाद में मसला बनता है और कीमती कबूतर ज़ाया हो जाते हैं। तो इसका हल आपको बताते हैं। आपने 2 रिंग ले लेनी है दोस्तों, और उसको धागे की मदद से मुनासिब फासले के साथ दोनों को अटैच कर लेना है आपस में। और वो रिंग आपने इस तरीके से कबूतर के बच्चे के पाँव में डाल देनी है। इंशाल्लाह कुछ दिन डालने के बाद बच्चे की टांग बिल्कुल ठीक हो जाएगी और आपका कबूतर ज़ाया नहीं होगा। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।